आज कनक्स किचन में बनाएंगे बिल्कुल मुंबई स्ट्रीट स्टाइल चटपटी और मसालेदार रगड़ा चाट की रेसिपी। बिल्कुल सिंपल स्टेप्स में जो आपको ना बेहद पसंद आएगी, स्पेशली अगर आप चाट खाने के शौकीन हैं मेरी तरह तो इसके लिए यहाँ पे मैंने लिया था 1.5 कप वटाना, यानी कि इसको सफ़ेद चना भी कहा जाता है। और इसको मैंने क्या किया था, पूरी रात के लिए भिगा दिया था। फ्रेंड्स, पूरी रात ही भिगाइएगा क्योंकि इसको गलने में थोड़ा सा ज़्यादा समय लग जाता है। ठीक है, वजन से अगर आप देखेंगे तो करीबन 250 ग्राम है। इसको मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी प्रेशर कुकर में। और इसके साथ ही मैं डाल रही हूँ 2 आलू, मीडियम साइज़ के कच्चे आलू, जिसको मैंने ऐसे क्यूब्स करके डाला। इससे बहुत बढ़िया टेस्ट आता है, एकदम क्रीमी टेक्सचर भी आएगा आपकी चाट में। साथ ही मैं डाल रही हूँ 3 कप पानी। तो फ्रेंड्स, पानी ध्यान दीजिएगा, बहुत ज़्यादा पानी हमें नहीं डालना है बॉईल करने के लिए। ये देखिए लेवल आप देख रहे हैं, इतना बस थोड़ा ऊपर होना चाहिए लेवल, क्योंकि ये जो पूरा पानी है ना हम चाट में यूज़ करने वाले हैं। साथ ही मैं डाल रही हूँ 1 टीस्पून नमक और आधा टीस्पून हल्दी। थोड़ा सा मिक्स कर लेंगे, इसको बंद करके कम से कम 4 से 5 सीटी इसको बजने देंगे। अच्छा, यहाँ पे मैंने क्या किया है ना, रगड़ा के साथ ही छोटे-छोटे आलू डाल दिए बॉईल होने के लिए। मान लीजिए अगर आपको अलग से पैटिस या फिर आलू टिक्की नहीं बनानी है तो आप इसी की चाट बना सकते हैं, जो कि मैं आपको एंड में दिखाने वाली हूँ, तो वीडियो पूरा वॉच कीजिएगा। तो मैंने इसमें 4 सीटी बजने दी और इसका प्रेशर पूरा निकल गया। अब लेड हटा के चेक करते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया तरीके से वटाना मैश हो गया फ्रेंड्स, क्योंकि इसको थोड़ा ज़्यादा समय लगता है। अगर आपको ऐसा लगे कि आपके वटाना मैश नहीं हो रहे हैं, अच्छे से सॉफ्ट नहीं हुए, तो 1-2 सीटी और बजा लीजिएगा। देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, मैश करके एकदम परफेक्टली सॉफ्ट है। तो आप चाहें तो यहीं पे थोड़ा सा इसको मैश कर सकते हैं क्रीमी बनाने के लिए, लेकिन आगे भी हम ये प्रोसेस करने वाले हैं। तो इसको साइड में रख देंगे। नेक्स्ट एक पैन में मैं ले रही हूँ 1 टेबलस्पून तेल। गरम होने के बाद मैं डालूंगी 1 टीस्पून जीरा, थोड़ा सा हींग बढ़िया से फ्लेवर और डाइजेशन के लिए, 2 से 3 हरी मिर्चें। उसके बाद मैं डाल रही हूँ अदरक, ऐसे बारीक कटा हुआ। आप चाहे तो लहसुन भी साथ में डाल सकते हैं, या फिर कुछ ना हो तो अदरक लहसुन का पेस्ट यूज कर लीजिएगा यहाँ पे। ठीक है, इन सब चीजों को थोड़ा सा टॉस कर लेंगे। हल्का सा चला लिया, फिर मैं डाल रही हूँ 1 प्याज ऐसे कटा हुआ, और इसको भी मिक्स करके चलाएंगे जब तक कि हल्का सा गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। और फिर मैं डाल रही हूँ 1 टमाटर, जिसको मैंने ऐसे काटा, और इसको भी चला लेंगे जब तक ये सॉफ्ट ना हो जाए। टमाटर फ्रेंड्स आप चाहें तो थोड़ा ज़्यादा भी कर सकते हैं, बहुत टेस्टी लगता है इस चाट में। इसको भी थोड़ा सा चला लेंगे। तो फ्रेंड्स, ये वाली जो चाट है ना बिल्कुल झटपट बन जाती है, और इसका टेस्ट का तो क्या ही कहना, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है कि आप रुक नहीं पाएंगे। तो ये देखिए सॉफ्ट हो गए टमाटर। तो यहाँ पे मैं डाल रही हूँ थोड़ी सी हल्दी, 1 टीस्पून लाल मिर्ची का पाउडर, 1 टीस्पून धनिया पाउडर, आधा टीस्पून जीरा पाउडर, 1/4 चम्मच मैं डाल रही हूँ गरम मसाला, और इनको भी मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पका लेंगे तेल में बेस के साथ। ये देखिए ऊपर की सतह पर थोड़ा थोड़ा तेल आने लगा है, अच्छे से भुन गए मसाले और अनियन टमाटो भी। तो अब इसमें हम डाल देंगे हमारा बॉईल किया हुआ वटाना। संभाल के डालिएगा फ्रेंड्स, बहुत ज़्यादा गर्म होता है इस वक्त। और पूरा डाल देंगे पानी के साथ। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे नमक आप एडजस्ट कर सकते हैं, नहीं तो लास्ट में चेक कर लीजिएगा। तो इसको मिक्स करके पकाएंगे। तो आप देखेंगे फ्रेंड्स, इस वक्त एकदम पानी पानी, जब मैं आपको ऊपर से दिखा रही हूँ तो एकदम पतला पतला सा है। तो इसको अच्छे से करने देंगे लो मीडियम फ्लेम पे, कम से कम 6 से 7 मिनट के लिए। उतनी देर में क्या होगा, जो वटाना है अच्छे से सूख जाएगा। मतलब इसकी प्रॉपर्टी क्या होती है, जितना आप इसको ज़्यादा पकाएंगे ना, तो वटाना थोड़ा और ज़्यादा क्रीमी होता जाएगा। और जो पोटैटोज़ वगैरह है ना, इसमें आलू हमने डाले हैं, उसको थोड़ा थोड़ा मैश करते जाइए ताकि बेस एकदम अच्छे से क्रीमी हो जाए। और ये ठंडा होने के बाद भी ना बहुत ज़्यादा सेट हो जाता है। तो इसको बस ऐसे थोड़ा थोड़ा मैश कर लीजिए ताकि जो भी आलू है थोड़े क्रीमी हो जाए। और पकाएंगे करीबन 5 से 6 मिनट के लिए। तो ये देखिए करीबन 5-6 मिनट के बाद मैं आपको इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ। पहले से आप देख सकते हैं डिफरेंस, कितना ज़्यादा गाढ़ा और क्रीमी हो गया है। तो यहाँ पे आपको चाहिए तो नमक थोड़ा एडजस्ट कर लीजिए अगर आपको कम ज़्यादा लगे तो। साथ ही मैं डाल दूंगी थोड़ा सा लेमन जूस। और अब इम्पॉर्टेंट चीज़, डालेंगे फ्रेश धनिया। देख सकते हैं फ्रेंड्स कितना ज़्यादा टेम्पटिंग लग रहा है ये, और ये काफ़ी फिलिंग भी होता है, झटपट तैयार हो जाता है। आप इसको समोसे के ऊपर, आलू टिक्की के ऊपर तो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है ये वाला रगड़ा। और पूरी वगैरह में भी डाल सकते हैं। और इसको ना नॉर्मली मैं ज़्यादा बना के रखती हूँ, तो अगर आपको चाहिए तो ज़्यादा बना के रख दीजिए मेरी तरह, क्योंकि नेक्स्ट डे ना ये और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है।
तो जब तक ये रगड़ा रेस्ट कर रहा है, चलिए आलू टिक्की या फिर पैटिस तैयार कर लेते हैं। तो इसके लिए यहाँ पे बड़े से परात में यहाँ पे मैंने लिए हैं करीबन 4 से 5 बॉईल किए हुए आलू। इसको हम ग्रेट कर लेंगे। तो मैं मोटा वाला साइड यूज़ कर रही हूँ ग्रेटिंग के लिए। इसको अच्छे से ग्रेट कर लीजिए। ग्रेट करने से क्या होता है ना, जो टिक्की है ना बहुत ज़्यादा कुरकुरी बनती है। और एक और चीज़ का आपको ध्यान रखना है कि गरम गरम आलू में ना कभी भी ग्रेट नहीं करना है, वरना आपकी जो आलू टिक्की होगी करारी बिल्कुल भी नहीं बनेगी। आप आलू को पहले से ही बॉईल करके फ्रिज में रख सकते हैं। ये देखिए कितने बढ़िया लच्छे तैयार हो गए। इसमें डालूंगी 1 टीस्पून नमक, 2 से 3 बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, 2 टीस्पून भर के अदरक लहसुन ऐसा क्रश किया हुआ है। ऐसा आप कूट के भी डाल सकते हैं। थोड़ा सा दरदरा रहना चाहिए, एकदम पेस्ट जैसा नहीं होना चाहिए, तो ही उसका बढ़िया सा फ्लेवर आएगा। बिल्कुल थोड़ी सी डाल रही हूँ हल्दी, वो स्ट्रीट स्टाइल लुक के लिए। अगर आपको वाइट टिक्की पसंद है तो इसको स्किप कर दीजिए। फिर बाइंडिंग के लिए मैं डाल रही हूँ 3 टेबलस्पून भर के कॉर्नफ्लावर यानी कि कॉर्न स्टार्च, क्रिस्पीनेस के लिए। थोड़ा सा फ्रेश धनिया। फिर भी ये जो टिक्की होती है ना कमाल की बनती है, बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल, बिल्कुल वैसी जैसी कि सड़कों में मिलती है ना वैसा। तो इसको मिक्स करते जाएंगे। अच्छा, आप यहाँ पे बाइंडिंग के लिए अगर आपके पास कॉर्नफ्लावर या फिर कॉर्न स्टार्च नहीं है तो 2 से 3 ब्रेड स्लाइसेस को मिक्सी में क्रश कर लीजिए, वो डाल सकते हैं बाइंडिंग के लिए। या फिर आप क्या कर सकते हैं, 2 से 3 टेबलस्पून पोहा को पहले सोक कर लीजिए, उसका एक्स्ट्रा पानी निकाल दीजिए, वो भी यहाँ पे ऐड कर सकते हैं, तो उससे भी बढ़िया सी बाइंडिंग हो जाएगी। अच्छा, इसको आप देख सकते हैं कैसे मैं मिक्स करी। बहुत ज़्यादा मसल के नहीं मिक्स करना है, बांधना नहीं है, क्योंकि जो ग्रेटेड लच्छा है ना वो मुंह में आना चाहिए। तो बस इसको इतना ही मिक्स करना है, ये इकट्ठा सा हो जाए। देख सकते हैं बिल्कुल इस तरह, तो ही वो दरदरे टेक्सचर की टिक्की बनेगी। तो अब अपने हाथों में थोड़ा सा तेल ले लेंगे और थोड़ा थोड़ा पोर्शन लेके एक ऐसे राउंडल बना लेंगे, लेमन साइज़ का या फिर बड़ा छोटा जैसे आपको बनाना है। तो पहले मैं ऐसे बॉल बना रही हूँ, उसको स्मूदन आउट कर लीजिए। उसके बाद अपने हाथों से ऐसे चपटा लेंगे। ये देखिए इस तरह से एकदम बढ़िया सी चपटी टिक्की आपकी तैयार हो जाएगी। तो ऐसे भी आप बना सकते हैं, या फिर अगर आपको एकदम बढ़िया सा यूनिफॉर्म शेप चाहिए ना तो आप क्या कीजिए, ऐसे राउंडर ले लीजिए, उसको थोड़ा सा चपटा लीजिए और उसके बाद ऐसे प्लेटफॉर्म में ना ऐसे रोल आउट कर लीजिए। इस तरह से ना एकदम इवन शेप की टिक्कियाँ बनती है, एकदम परफेक्ट होती है। आप इसकी जो विड्थ देख सकते हैं, विड्थ और ऊपर का जो पोर्शन है एकदम इवन बनता है। तो इस तरह से भी आप टिक्कियाँ बना सकते हैं। तो ये देखिए मेरी सारी टिक्कियाँ तैयार हो गई। अच्छा, यहाँ पे ना आपके लिए एक टिप है। मान लीजिए अगर आपको ऐसा लगे कि आपकी टिक्कियाँ थोड़ी गीली है तो इसके ऊपर थोड़ा सा मैदा या फिर कॉर्नफ्लावर डस्ट करके फिर तलिएगा। लेकिन मेरे केस में ना मुझे ऐसा लग रहा है कि एकदम परफेक्ट है फ्राइंग के लिए। तो नेक्स्ट यहाँ पे मैंने लिया ये बड़ा सा तवा, बिल्कुल स्ट्रीट स्टाइल लुक के लिए, और इसमें मैं डाल दूंगी करीबन 2 से 3 टेबलस्पून घी। तो घी ऐसे साइड से डाल दीजिए ताकि बढ़िया तरीके से गर्म हो जाए। और इसके ऊपर हम स्लाइड कर देंगे ये आलू टिक्की, बिल्कुल वैसे ही जैसे स्ट्रीट वाले भैया करते हैं ना। सारी टिक्की ऐसे डाल देंगे और पहले 1 मिनट के लिए ना इसको बिल्कुल भी टच नहीं करना है। अच्छा, यहाँ पे एक और ज़रूरी पॉइंट, कभी भी आप आलू टिक्की बनाते हैं ना तो आपको ऐसा लगता होगा कि नीचे चिपक रही है, तो इसके लिए एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट बता देती हूँ। सबसे पहले तवे को हाई टेम्परेचर पे अच्छे से तपा लीजिए, उसके बाद आप उसको थोड़ा सा कम कर लीजिए। कभी भी ठंडे तवे पे ना टिक्की मत डालिएगा, वरना वो नीचे से चिपक जाएगी और उसकी जो ऊपर की लेयर है ना वो निकल जाती है। तो ये देखिए करीबन 1-1.5 मिनट हो गए। इसको फ्लिप करते हैं। ये देखिए हल्का हल्का बढ़िया सा गोल्डन ब्राउन कलर आ गया है। तो इसी तरह से सारी टिक्कियों को फ्लिप कर लीजिए और इस तरफ से भी इसको पकने देंगे। तो मुझे तो बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है इस बड़े से तवे में बनाने के लिए। एक्चुअली मैंने खास इस वीडियो के लिए तवा ख़रीदा था, तो इसी बात पे इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अब इस तरफ से भी पलटा दूंगी। तो दोनों तरफ से बढ़िया सा हल्का गोल्डन ब्राउन कलर आ गया। अगर आपको चाहिए तो इसको और डार्क कर सकते हैं, लेकिन मैं अब क्या करूँ, जब दोनों तरफ से ऐसे पक गई है ना तो इसको ना मैं ऐसे साइड में प्लेस कर दूँगी, बिल्कुल वैसे ही जैसे स्ट्रीट्स में किया जाता है। तो ऐसे साइड में तवे के साइड में रख दीजिए। इससे क्या होगा, बहुत ज़्यादा हीट भी नहीं आएगी, डार्क भी नहीं होगी, लेकिन एट द सेम टाइम ये करारी भी होती चली जाएंगी। लग रही है ना फ्रेंड्स सारी टिक्की बहुत मज़े की। तो इसके अलावा आपको और कौन सी चाट की रेसिपीज़ देखनी है मेरे चैनल में, मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो जब तक कि साइड में टिक्कियाँ और थोड़ा पक रही है और थोड़ी सी और करारी हो रही है, जो रगड़ा हमने रखा था वो अच्छे से सेट हो गया, ठंडा भी हो गया। तो मैं क्या कर रही हूँ, थोड़ा सा रगड़ा यहाँ पे तवे के बीच में डाल रही हूँ। वाओ फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना बढ़िया तरीके से रगड़ा गर्म हो रहा है, क्या सिजल आ रहा है, क्या खुशबू आ रही है इस वक्त मेरे घर पे, बिल्कुल चाट स्टॉल की।
तो इसको भी थोड़ा सा गरम कर लेंगे, और जो गैस है ना मैंने बंद ही कर दी है, पर तवा अभी भी थोड़ा गरम है। तो चलिए अब इसकी प्लेटिंग कर लेते हैं। तो सबसे पहले प्लेट में, दोने में, जिसमें भी आप बना रहे हैं, ले लेंगे थोड़ा सा गरम रगड़ा। इसके ऊपर प्लेस कर दूंगी ये टिक्कियाँ। फिर इसके ऊपर डाल देंगे थोड़ा सा और हल्का गरम रगड़ा। वाह क्या लग रहा है अभी से। थोड़ी सी मीठी चटनी, थोड़ी सी हरी चटनी, थोड़े से बारीक कटे हुए प्याज, थोड़े से अदरक के लच्छे, थोड़ा सा चाट मसाला डाल दीजिए। ऊपर से आपको चाहिए तो नमक और ज़ीरा भी डाल सकते हैं, जैसे भी आपको पसंद हो चाट। फ्रेश धनिया, लेमन जूस। ओ माय गॉड, मैं आपको क्या ही बताऊं फ्रेंड्स, बहुत ही ज़्यादा मज़े की लग रही है। अभी से मेरे मुंह में पानी आ रहा है। थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्चें, और ये सेव, बारीक सेव, नायलॉन सेव, भुजिया, जो भी आपको पसंद हो डाल सकते हैं, या फिर पूरी भी क्रश करके डाल सकते हैं। ये देखिए कितनी ज़्यादा मज़े की लग रही है। तो बहुत हुआ इंतज़ार, चलिए खा के देखते हैं। ये देखिए क्या तो इसका टेक्सचर आया है। आप जिसके लिए भी बनाएंगे ना, खाने वाले तो आपकी तारीफ़ करते नहीं थकेंगे। तो इसे ट्राई ज़रूर से कीजिएगा। वीडियो थोड़ा भी पसंद आया ना तो लाइक ज़रूर छोड़ के जाइएगा। अच्छा, मान लीजिए अगर आपको आलू टिक्की या फिर पैटिस नहीं बनाना है ना, तो डायरेक्टली इसकी चाट कैसे बनानी है मैं आपको वो भी दिखा देती हूँ। तो यहाँ पे प्लेट में मैं ले रही हूँ ये रगड़ा। फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसकी कंसिस्टेंसी कितना ज़्यादा परफेक्ट है, बहुत ज़्यादा पानी बिल्कुल भी नहीं है। और इसके ऊपर डाल देंगे ग्रीन चटनी, इमली चटनी आप डाल सकते हैं। ये दोनों के वीडियोस मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप चेक कर लीजिएगा मेरे चैनल में। थोड़ी सी दही डाल देंगे। दही मैंने मीठी नहीं यूज़ की है, नॉर्मल सॉल्टेड दही है। और अगर आपको दही नहीं पसंद है तो दही सिंपली स्किप कर सकते हैं। फिर मैं डाल रही हूँ थोड़े से प्याज, थोड़े से टमाटर, थोड़ी सी बारीक कटी हुई हरी मिर्च मेरी फेवरेट, थोड़ा सा रेड चिली पाउडर, थोड़ा सा ज़ीरा पाउडर, चाट मसाला वगैरह, जो भी मसाले आपको पसंद हो अपनी चाट में वो सब डाल दीजिए। और साथ ही मैं ऊपर क्रश कर रही हूँ थोड़ी सी पूरीज, मेरे पास थी तो। इससे चाट और भी ज़्यादा टेस्टी और क्रंची लगती है। डालेंगे थोड़ा सा सेव, थोड़ा सा धनिया। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया रगड़ा चाट रेडी हो गई। सब कुछ हमने प्रेशर कुकर में डाला और पका लिया, और बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। और मेरे घर में रगड़ा बने और मेरे हस्बैंड ये ना बोले कि एक प्लेट रगड़ा पूरी हो जाए, तो ये तो हो ही नहीं सकता। तो साथ में बना रही हूँ रगड़ा पूरी एक प्लेट। तो पूरियाँ डाल रख देंगे यहाँ पे प्लेट में, इसमें डाल देंगे सब में रगड़ा। फिर इसको टॉप अप करेंगे दही और चटनियों के साथ, प्याज, टमाटर, मसाले, सेव, जैसे आपको पसंद हो। आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, ये बहुत ज़्यादा अच्छी रेसिपी है, इसे ट्राई ज़रूर कीजिएगा। और अगर पसंद आए तो आप वापस आके मेरा वीडियो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आपको कुरकुरी और चटपटी आलू लच्छा चाट की रेसिपी देखनी है तो यहाँ पे वीडियो को क्लिक करके चेक कर सकते हैं। आप सब अपना ख्याल रखिएगा। बाय बाय।